अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं रब नवाज़ खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्बासी इलेक्ट्रॉनिक। दोस्तों ये हमारे पास एलईडी है 32 इंच की। देखें ये आप लोग ये चल रही है, ठीक है। और इसमें फॉल्ट क्या है, ये देखें वॉल्यूम फुल है, इसमें ऑडियो का फॉल्ट है दोस्तों। ये आप दोस्तों के सामने चल रही है। वीडियो मैं पूरी नहीं दिखा सकता क्योंकि यूट्यूब कॉपीराइट लगा देगा। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल ओके चल रही है। इसमें फॉल्ट क्या है, ये फॉल्ट कैसे हल करेंगे। तो यूएसबी ड्राइव हमने इधर लगाई हुई है, ठीक है। ये स्पीकर है, इसके स्पीकर इसके बिल्कुल ओके हैं दोस्तों, मैंने चेक कर लिए हैं, ठीक है, मीटर की मदद से। लेकिन ये ऑडियो का फॉल्ट दे रही है, तो इसकी जगह पर हम ये चिप लगाएंगे दोस्तों। इसका लगाने का तरीकाकार आप दोस्तों को समझाएंगे, एक एक चीज़ समझाएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। CA3110 ये साउंड चिप है दोस्तों, बहुत ही कमाल की चिप है। तो इसको हम लगाते हैं, लगा कर आप दोस्तों को दिखाते हैं। तो सबसे पहले आप कनेक्शन समझ लें दोस्तों। ये इसका स्पीकर 1 है, ये स्पीकर 2 है, ठीक है। अच्छा ये ऑडियो है, ठीक है। और ये हमारे वोल्टेज हैं प्लस माइनस। तो ये आप इधर प्लस देंगे, इधर माइनस देंगे। तो मैं जल्दी से ये तारें लगा लेता हूँ, ठीक है। फिर हम इस पर ट्रैक करते हैं, चलाते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, एक एक चीज़ हम आपको समझाएंगे। तो इसकी मैं तारें लगा लूँ, वीडियो को स्किप करते हैं जी। तो दोस्तों ये मैंने इसकी तारें लगा ली हैं, ठीक है। ये मैंने प्लस माइनस निकाली है काली, ठीक है। अच्छा ये मैंने ऑडियो निकाली है। अच्छा ऑडियो के आगे मैंने ये ट्रैक करने के लिए कैपेसिटर लगाए हैं 3.3 50 वोल्ट में, ताकि हमारा ये पॉइंट कहीं गलत जगह पर भी लगे तो क्या है, हमारा ये साउंड चिप ख़राब ना हो, ठीक है। तो ये इसके स्पीकर हैं, ठीक है। दोनों तारें मैंने इसकी निकाल ली हैं, ठीक है। तो अब हम इसमें इंस्टॉल करते हैं और आपको इसका इंस्टॉल करने का तरीकाकार भी बताएंगे और ये चेक कराएंगे। तो मैं इसके कनेक्शन वगैरह कर लूँ, वीडियो को हम स्किप करते हैं फिर आगे चलते हैं। तो ये देखें दोस्तों, मैंने इसमें प्लस माइनस लगाया, इसकी एलईडी ग्लो कर गया, ठीक है। इधर हमने प्लस लिखा है, ये हमने ग्राउंड कर दिया, इसको हमने 12 वोल्ट दे दिए, ठीक है, मीटर से चेक करके। तो वीडियो को हम स्किप करते हैं, तो अगले कनेक्शन करते हैं हम, उसके बाद आपको अगले कनेक्शन दिखाएंगे। तो दोस्तों स्पीकर की तारें लगाने के लिए हम कैसे इसके जो है ना पॉइंट ट्रैक करेंगे स्पीकर के, ताकि हमारा ये ग्रिप इधर का इधर ही लगा रहे तो हमारे कनेक्शन हो जाए। तो एक पेन हम इधर रखेंगे, ये काली मक्खियाँ खड़ी हैं, ठीक है, दो। अच्छा तो आप ये देखें, ठीक है, हमें इधर स्पीकर के पॉइंट मिल गया एक, ठीक है। अच्छा अगला पॉइंट हम चेक करते हैं इसका, तो ये अगला मिल गया, ठीक है। अच्छा अब देखें ये पॉइंट मैंने इधर रखा हुआ है, तो ये अगली पिन पर ये नहीं बोलेगा, ठीक है। जब मैं इसको आगे करूँगा तो ये बोलेगा। तो ये देखें ये अगली पिन पर आ गया। इधर से ये मक्खियाँ हम तोड़ देंगे, इधर हम टाँके लगा देंगे। तो ये टाँके हमने दोस्तों इधर लगा लिए हैं, ठीक है। तो अब हम ये ग्रिप लगाते हैं इधर, ठीक है। अब हमारा जो अहम मसला है पॉइंट ट्रैक करने वाला, तो वो ट्रैक करेंगे हम, ठीक है। तो अभी हम इसकी यूएसबी चला लेते हैं, ठीक है। तो ये कचरा हम थोड़ा सा जो है ना साइड पे कर लेते हैं, ठीक हो गया जी। तो अब हम क्या करते हैं जी, इसको करते हैं सीधा, इसका लगाते हैं स्विच, ठीक है। ये ऑन किया इसको नीचे से, ऑन हो जाए हम इसका गाना चलाते हैं। गाना चलाकर हम इसकी ऑडियो का जो पॉइंट है ट्रैक करेंगे आप दोस्तों के सामने, और आपने भी इसी तरह इसका पॉइंट ट्रैक करके उधर टांका लगा देना जी। तो नीचे से हमने इसका गाना चला लिया है दोस्तों, आवाज़ हमें नहीं मिल रही, ठीक है। तो मैं आपको एक दफ़ा दिखा भी देता हूँ, जैसे कि हमने पहले चलाया था उसी तरह हमने इसको फिर चला दिया, ठीक है। तो अभी हम इसका पॉइंट ट्रैक करते हैं, ठीक है, आपके सामने। तो फ्रेंड्स अभी हम इसका ये है ना पॉइंट ट्रैक कर रहे हैं। तो देखिए हमें इधर आवाज़ मिल चुकी है।
ठीक है, ये मिल गई। तो अभी हम दूसरे स्पीकर की तो अभी हम वाइट वाली तार टैग करते हैं तो वो हमारा इस साइड से आएगा। तो ये हमारा दूसरा वाइट वाला पॉइंट है फ्रेंड्स, तो देखना ये हमारा दूसरा पॉइंट चल गया। ठीक है, तो इसी तरह आपने पॉइंट चेक करना। हम इसके टांके लगाते हैं, टांके लगाकर इसको फिट कर देते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़।